फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब। जैसा कि मैं बता दूं कि हमारे यहाँ पर है आज जागरण। हमने यहाँ तक पहले कर ली, अब वहाँ टेबल आ चुकी हैं। और वो देखो सोनू भाई वहाँ से हाथ हिलाते हुए चाय पीते हुए और यहाँ पर अभी मैंने भी सफाई कर चुकी हूँ और मैं नहाने जा रही हूँ। मेनली क्या है कि मुझे नहाना, मैं सुबह से नहाई नहीं हूँ। तो फ्रेंड्स, दाल में देने के लिए ये 3 मम्मी ने मंगा ली हैं। 3 पानी की, ये बिस्लरी वाली और एक कट्टा मंगाया है जिसमें छोटे पाउचेस आते हैं। अगर कोई बच्चों से गलती होती है तो क्षमा करना, हमारे परिवार में सुख रखना, शांति रखना, कारोबार में तरक्की देना, सदा लक्ष्मी का वास रखना। ये भोग आपके अर्पण है माँ। आजा बेटा, माइक देना, माइक। आइए ध्यान लगाएं माँ की जोत हो सभी। हरिओम। या देवी सर्वभूतेषु शक्तिरूपेण संस्थिता नमस्ते। अरदास क्या कह रही है? तेरे लब कुछ की अरदास महारानी। हम कह रहे हैं बस जल्दी से जागरण शुरू हो जाए। तेरी सुनीता की अरदास भगवती माँ, तेरे चरणों में अरदास भी। ये बच्चे चलते चले, मत्था टेक के जल्दी चलते चले, आगे कोई मत खड़ा। भाई थोड़ा सा रस्ता बना दो, आने वालों को जाने वालों को रस्ता बनाओ। पहले तो जो कालिका माँ के चलकर आई है, कालिका माँ की जोत विराजमान है। आइए सभी आशीर्वाद लीजिएगा और तिलक लगवा कर बैठना सभी ने, क्योंकि जिनका मेरे मैया। तो भाभी जी, आपको कैसा लग रहा है? आपको कैसा लग रहा है जागरण में आके? बहुत अच्छा लग रहा है, मन को बहुत सुकून मिल रहा है। आज हमारी गली में फर्स्ट टाइम बड़ा वाला जागरण हो रहा है। हर बार होता है, छोटा होता है, पर अब यार बड़ा हो रहा है। आपको कैसा लग रहा है? बहुत ज्यादा अच्छा लग रहा है। गाइस, आपके भोले बाबा यहाँ बैठे हैं। हर बार मैं भोले बाबा बनती हूँ, छोटा जागरण था, अब की बार मैं कुछ नहीं बन रही। आपको कैसा लग रहा है? बड़ा जागरण हो रहा है हमारे यहाँ। हमारे किशन जी छोटे जागरण के किशन जी हैं। ये भोले बाबा, भोले बाबा काली माता में सब परफॉर्म करती थी, पर अब यार बड़ा हो रहा है। अब की बार मैं बैठ के देखूंगी आराम से। हम आज हम जो आएंगे उनको देखेंगे। आने का नाम ही नहीं ले रही, पता नहीं यार। फ्रेंड्स, हमारी लेट लड़की जो फ्रेंड्स जो हमेशा लेट आती हैं वो फिर से आज भी लेट है। जेवन बोलिए सच्चे दरबार की। आओ माँ के दरबार से फरियाद करते हैं और यही कहना है कि कहे सुहागन नारी पति से, सुनो बल में मोती और ना ही मोटर का। और क्या करिए माँ, दोनों हाथ ऊपर के गए। अरे मैं तो और चुनरिया, दोनों हाथ ऊपर करो पहले, बिल्कुल सीधे। हमने आपके चलना है। 1 2 3 4।
गाइस बारिश होना शुरू हो गई है। कुछ कहना चाहेंगी? हाँ, मन बहुत दुखी हो गया। मन बहुत उदास हो गया हमारा। बारिश आ चुकी है पूरी, बहुत गंदी तरीके से बारिश आई है, बहुत गंदी तरीके से। सबका बहुत लोगों ने मेहनत करी है और उसकी वजह से बहुत मन उदास है। देखो लोगों का स्ट्रगल, जोत को कैसे बचा रहे हैं। और जोत जगी हुई है तो ना उस पर वहाँ पे तिरपाल लगाया है। देखो आपको कैसा लग रहा है? दीदी दिलशाद गार्डन से आई हैं। और आप कहाँ से आई हैं? दीदी इंद्रापुरम से आई हैं। आप कहाँ से आई हैं भाभी? नहीं से आई हूँ। ये दोनों तो दूर से आए हैं। सिर्फ बहुत दुख हो रहा है सच्ची में। हम आधे भीग चुके हैं, मैं कपड़े भीग चुके हैं। और ये लत्तू भी दूर से है। और दीदी का बदमाश लड़का, ये देखो, ये बदमाश लड़का, ये बाहर निकल, बाहर निकल, बाहर निकल, बाहर निकल। इसकी शक्ल देखो, ये देखो। आपको कैसा लग रहा है? मैं बहुत खुश थी, बट ये जो बारिश हो गई है सबका मन निराश हो चुका है, क्योंकि सब लोगों को बहुत उम्मीद थी। हमारी गली में पहली बार इतना बड़ा जागरण हो रहा था और कैसे बारिश हो गई। अब मैं बाहर के रिव्यू लेके आती हूँ। आपको कैसा लग रहा है? निराशा हो रही है कि हमारे साथ ये हो गया है? हाँ जी, बहुत निराशा होती है। माता रानी ने पता नहीं क्या करा, इतना पता नहीं क्या हुआ है। हमारे जागरण को किसकी नजर लग गई है? शायद हमारी ही लग गई है, शायद हमारी ही नजर लग गई है। हमारे भक्त लोग माता रानी क्षमा करिए, क्या करें, भवानी माँ क्षमा करिए, क्या करें। बस हमारी या फिर जिसकी भी भूल चुके वो माफ करे। मेरी मैया को नजर ना लग जाए। बस पल्लड़ बिछाए जा रहे हैं, लगाए जा रहे हैं। जब झांकी को आए और माँ की ज्योति को बचाते हुए, माँ की जोत बचाई हुई है। ये देखें, इतनी मेहनत से जोत बचाई गई है। बोलू एक ना इधर हमसे की छत पे चले जाओ, एक जना ऊपर चढ़ जाओ, ऊपर इस पे और ऊपर वाली पे, इसी पे सही। हम फिर से अपने जागरण पूजा किसने की थी?
की ओर से। तो पीछे हो जाओ। पीछे हो, पीछे दूर वाले। पीछे हो ना। अब पीछे हो जाओ। ये लोग जो पीछे गए आप लोग बैठ जाओ नीचे। नीचे बैठो आप लोग। बोलो शंकर भगवान की। चले आए हैं 500 किलो का शिवलिंग लेकर हमारी बाबा सीधा शमशान घाट की भूमि से आए हैं ये लोग। ताली बजाएं, ताली बजाएं। ताली बजाएं जरा मिलकर। चले आए हैं। बोलो शंकर भगवान की। आप लोग पीछे हो जाएं। ताली दोनों हाथ ऊपर करके बजाएंगे सभी। ताली बजाएं, ताली बजाएं। दोनों हाथ ऊपर ताली जो बजाएगा ताली उतनी देर नहीं रहेगी। ताली बजाओ ये ना ताली। ताली बनाओ। कलकत्ते वाली जय काली, जय काली कलकत्ते वाली जय काली। ताली बड़ी जोर से बज रही है तुम्हारी। ताली बजाओ दोनों हाथ ऊपर गए। जय काली काली जय काली कलकत्ते वाली जय काली, जय काली। हाथ ऊपर ताली बजाते हुए आ गई बाबा थाली। दोनों हाथ ऊपर ताली, पूरे पूरे हाथ ऊपर। बोलो कालिका माई की। आजमाई अजहो मस्तानी री, आजम शीतला भवानी री। आजमाई अजहो मस्तानी री, आजम शीतला भवानी री। तेरे नाम की ओट की
प्रेम में रंगा होया तन मन तन ध्यान सुन मैं मनाऊं सुन तन ध्यान सुन मैं मनाऊं सुन तेरे नाम का गीत करूं करूं भजन और पानी री क्या तेरे मन में भी राम है हनुमान जी ने नहीं चला पवन फिरंग के है भीषण ताला दोनों हाथ ऊपर जाने में क्यों तोड़ी है ये माला तुझे है लंकापति बतला भाई बच्चे मंदिर से दूर रहना गले बच्चे को आगे लेके बढ़िया कार्यकर्ताओं को मिल के भोग गई थी श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे हे नाथ नारायण वासुदेव श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे हे नाथ नारायण वासुदेव नंदन गोविंद हे सखियार सखी स्वामी अंतर्यामी पूर्ण कीजिए काज वृंदावन बोले मोर मोती मोर वृंदावन बोले मोर मोती मोर गोकुल में शोर भयो भारी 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 वृंदावन वृंदावन हर पल देंगे पास में तुम ही मेरा प्रेम राधे तुम मेरे विश्व हर पल देंगे राधे हे राधे तुम ही तुम हो मुझ में हे राधे भाई एक बात बता दो मेरे को कथा हिंदी में की सेवा कर करके उस कन्या ने अंतर्दृष्टि पाली थी कह दो जय माता उन्हीं गुरु जी का चेला था जो कि हमेशा क्रोधित रहता था आंखों में ज्वाला भरी रहती थी उस चेले का नाम था वीडियो आप सभी को कैसी लगी लाइक कमेंट शेयर करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो को बहुत सारा प्यार दीजिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो।